हेलो फ्रेंड्स। इस वीडियो में हम लोग आज 2018 में जो एएलपी का एग्जाम हुआ था रेलवे का, उसका जो क्वेश्चन आया था वो सब डिस्कस करेंगे। जो जीके पार्ट है सिर्फ वही हम लोग इसमें कवर करेंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन आ गया, वेयर इज पीर पांजल रेलवे टनल लोकेटेड। पीर पांजल रेलवे टनल जो है वो कौन से राज्य में लोकेटेड है? का आंसर हो जाएगा जम्मू एंड कश्मीर। नेक्स्ट, हु इज द चेयरमैन ऑफ द इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल टू द प्राइम मिनिस्टर। क्योंकि उस टाइम पे इकोनॉमिक इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल टू द प्राइम मिनिस्टर जो चेयरमैन थे उसका कौन थे, वो क्वेश्चन आया था उस टाइम पे। वो जो थे वो है विवेक देबरॉय। ये हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट, एज ऑफ मार्च 2018 हु इज द एमडी एंड सीईओ ऑफ अलाहाबाद बैंक। तो उस टाइम पे जो अलाहाबाद बैंक का एमडी एंड सीईओ थे वो थे उषा अनंत सुब्रमण्यम। ये हो जाएगा उसका आंसर। देन व्हाट इज द एसआई यूनिट ऑफ रेजिस्टेंस। एसआई यूनिट ऑफ रेजिस्टेंस इज ओम। देन मोमेंटम इज मेजर्ड एज द प्रोडक्ट ऑफ एस। तो इसका जो ऑप्शन दिया रहेगा, मतलब कि उस टाइम पे जो क्वेश्चन था जिस उसमें जो ऑप्शन था उसका आंसर हो जाएगा मास एंड वेलोसिटी, एम इंटू वी हम लोग करते हैं। ठीक है। देन व्हेन ए कॉन्वेक्स मिरर ऑफ फोकल लेंथ एफ, जो कि एयर में है, इज इमर्ज इन ए लिक्विड, द फोकल लेंथ ऑफ द मिरर इन लिक्विड विल बी। जो ऑप्शन था उसमें से आंसर हो जाएगा एफ। Which mirror is used in the reflector of a searchlight। जो सर्च लाइट होता है उसका रिफ्लेक्टर में कौन सा मिरर यूज किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा कॉनकेव मिरर। कॉनकेव मिरर, ठीक है। देन व्हेन ए नंबर ऑफ रेजिस्टर्स आर कनेक्टेड इन सीरीज इन ए सर्किट, देन व्हाट विल बी द वैल्यू ऑफ करंट। जो भी ऑप्शन थे उसमें से ये हो जाएगा आंसर। वैल्यू रिमेन्स द सेम, वैल्यू चेंज नहीं होता है। ठीक है। देन नेगेटिव एक्सीलरेशन इज द ऑपोजिट डायरेक्शन ऑफ वेलोसिटी। इसका आंसर हो जाएगा वेलोसिटी। ठीक है। देन द नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स इन एन एटम इज इक्वल टू मास नंबर माइनस एटॉमिक नंबर। ठीक है। देन व्हिच वन इज द लास्ट एलिमेंट इन न्यूलैंड्स लॉ ऑफ ऑक्टेव क्लासिफिकेशन। इसका आंसर हो जाएगा थोरियम। थोरियम। व्हिच मेटल कैन बी इजीली कट विथ ए नाइफ। जो आंसर हो जाएगा इसका सोडियम। सोडियम हो जाएगा इसका। ठीक है। देन द प्रोसेस बाय व्हिच द मेटल ऑफ हाई रिएक्टिविटी एक्सट्रैक्टेड फ्रॉम प्यूरिफाइड मोल्टेन और इज कॉल्ड इलेक्ट्रोलिसिस। जो ऑप्शन था उसमें से ये हो जाएगा आंसर इलेक्ट्रोलिसिस। ठीक है। नेक्स्ट, हाउ मेनी एटम्स आर प्रेजेंट इन NH4 होल 2 SO4 मॉलिक्यूल। तो इस मॉलिक्यूल में कितने एटम्स हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा 15। यहाँ पे आप लोग कैलकुलेट कर लेना, इसका आंसर 15 हो जाएगा। ठीक है। Then, in Mendeleev's periodic table, the properties of the elements are considered as a periodic function of their atomic mass। जो चार ऑप्शन थे उसमें से ये हो जाएगा आंसर एटॉमिक मास। देन which acid is present in red ants। रेड ants में कौन सा एसिड होता है? आंसर हो जाएगा इसका फॉर्मिक एसिड। देन which gas is released when water is added to bleaching powder। ब्लीचिंग पाउडर जब पानी में मिलाया जाता है उसमें से कौन सा गैस रिलीज होता है? इसका आंसर हो जाएगा क्लोरीन, Cl, क्लोरीन। ठीक है। नेक्स्ट, नोड्स ऑफ रेनवियर आर माइक्रोस्कोपिक गैप्स फाउंड विद इन मैलिनेटेड एक्सॉन्स। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा मैलिनेटेड एक्सॉन्स। ये बायोलॉजी का क्वेश्चन हो गया। देन अमंग द फॉलोइंग व्हिच वन इज ए सप्रोट्रॉफ। सप्रोट्रॉफ जो मशरूम, मशरूम हो जाएगा सप्रोट्रॉफ। ठीक है। Then plants that do not have a differentiated plant belong to which group। जो जिसका डिफरेंशिएटेड बॉडी नहीं होता है जो प्लांट्स का, उनको कौन से ग्रुप में क्लासिफाइड किया जाता है? ये हो जाएगा थैलोफाइट। जो ऑप्शंस थे उसमें से ये आंसर हो जाएगा। ठीक है। देन हु इज द ऑथर ऑफ स्पेक्युलेटिव फिक्शन बुक हाफ ऑफ व्हाट आई से। तो इसका जो ऑथर है वो है अनिल मेनन। ठीक है। Then the act by which India and Pakistan were divided into two independent nation is Indian Independent Act 1947। ये हो जाएगा इसका आंसर। ठीक है। Who is the author of the book The Association of Small Bombs। ये हो जाएगा आंसर एसोसिएशन ऑफ स्मॉल बॉम्ब्स। इसका राइटर कौन है? चेतन भगत।
देन हु इज द गवर्नर ऑफ तमिलनाडु? उस टाइम के 2018 में जो एग्जाम हुआ था उस टाइम पे जो गवर्नर थे तमिलनाडु के वो है बनवारीलाल पुरोहित। ये हो जाएगा इसका आंसर। तो देख सकते हैं इस टाइप का आंसर आया था उस टाइम पे, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ये है। तो उसी हिसाब से आप लोग प्रिपरेशन कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।